إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد حاضرین جمعة تمام قسم کی تعریف کبریائی بڑائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق اور زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز حاضرین ایک مومن صبح سے لے کر شام تک بہت ساری نیکیاں کرتا ہے مگر نیکیوں کی حفاظت کی فکر بہت کم لوگوں میں پائی جاتی ہے کیونکہ بعض گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے انسان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں انسان کا کیا کرایا سب کچھ پانی میں مل جاتا ہے بیکار ہو جاتا ہے آج کے اس خطبہ جمعہ میں بربادی اعمال کا باعث بننے والے چند گناہوں کا ذکر کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ انسان کے اعمال کو برباد کر دینے والے گناہوں میں سے سب سے پہلا گناہ شرک ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی طرف بھی وحی کی اور آپ سے پہلے نبی جتنے گزرے ہیں ان کی جانب بھی وحی کی لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اگر آپ سے بھی شرک سرزد ہو جائے تو لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ آپ کے سارے اعمال ضائع اور برباد ہو جائیں گے وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور آپ ضیاکاروں میں ہو جائیں گے سورہ انعام میں اللہ رب العالمین نے 18 انبیاء اکرام علیہ السلام کا ذکر کرنے کے بعد کہا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اگر 18 انبیاء اکرام علیہ السلام سے بھی شرک سرزد ہو جاتا تو اللہ رب العالمین ان کے اعمال کو ضائع کر دیتا اکارت کر دیتا معزز حاضرین
इब्ने जुदान नामी एक शख्स था ज़माने जाहिलियत में। वो बड़ा नेक था, नेकी के काम में पेश पेश रहता, आगे आगे रहता, बहुत सखी था। फ़कीरों की, मोहताजों की, मिस्कीनों की, यतीमों की और रिश्तेदारों का बहुत ख्याल किया करता था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस आदमी के ताल्लुक से पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी ये नेकियां क़यामत के दिन उसके कुछ काम आएंगी? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यनफ़ा, उसकी ये नेकियां क़यामत के दिन उसके कुछ भी काम नहीं आएंगी, क्योंकि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत नहीं की, उसकी पूरी की पूरी ज़िंदगी शिर्क में बसर हुई है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, सिर्फ गैरुल्लाह की इबादत करना, उनके लिए सजदा करना, सिर्फ यही शिर्क नहीं है, बल्कि मुसीबत के वक्त गैरुल्लाह को पुकारना, उनसे दुआ करना, उनके ताल्लुक़ से यह अकीदा रखना कि बीमारी में वो शिफा देते हैं, उनके ताल्लुक़ से यह अकीदा रखना परेशानियों को वो टालते हैं, उनके ताल्लुक़ से यह अकीदा रखना कि बच्चे को वो अता करते हैं, औलाद को वो अता करते हैं, उनके ताल्लुक से यह अकीदा रखना कि वो लोग रोज़ी में बरकतें देते हैं, ये सब सारी चीज़ें भी शिर्क में दाखिल होती हैं। आज मुस्लिम माशरे में अक्सरियत में इस किस्म का शिर्क पाया जाता है। वो लोग कब्र में मदफून औलिया इकराम रहमतुल्लाह के ताल्लुक से अकीदा रखते हैं कि जब कोई परेशानी हो तो उनको पुकारा जाए, वो परेशानी से हल मिलेगा। अगर किसी को औलाद नहीं हो रही है, उनके दर पर जाएंगे तो औलाद मिलेगी। ऐसे ही लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, उनमें से अक्सर अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर ईमान लाने के बावजूद भी मुशरिक हैं। इस आयत की तफसीर में सलाहुद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि आजकल मुस्लिम माशरे के कुछ लोग ऐसे हैं जो कब्र में मदफून औलिया इकराम को सिफात उलूहियत का हामिल समझते हैं और इबादत के कई मरासिम हैं जो उनके लिए बजा लाते हैं। औलाद देना अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है, उनसे तलब करना चाहिए, लोग उनसे तलब कर रहे हैं। तकलीफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना चाहिए, लोग गैरुल्लाह को पुकार रहे हैं, इस किस्म का शिर्क अदा कर रहे हैं। बहुत सारे लोग सौम सलात के पाबंद होते हैं, नमाज रोज़ों के पाबंद होते हैं, उसके बावजूद भी इस किस्म का शिर्क करते रहते हैं। उन्हें कोई तकलीफ़ पहुंच जाए, उन्हें उन पर कोई मुसीबत आ जाए तो कोशिश करने के बावजूद भी, हाथ पैर मारने के बावजूद भी अगर वो तकलीफ़ उनसे दूर ना हो तो वो किसी न किसी औलिया इकराम रहमतुल्लाह कब्रों पर जाकर इस किस्म का शिर्क करते रहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को शिर्क के तमाम अकसाम से महफूज रखे। एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद हो जाते हैं, वो ये काहिद और नजूमी या जादूगर के पास जाना। माशरे में कुछ लोग ऐसे हैं जो ये दावा करते हैं कि वो गैब की बातें बताते हैं, पोशीदा उमूर जिन मामलात के बारे में किसी को नहीं मालूम, वो ये दावा करते हैं कि हम बताएंगे। इस चीज़ का दावा करने वाले को नजूमी और काहिन कहा जाता है। ऐसे लोग जगह जगह प्रोफेसर के नाम पर बोर्ड लगाकर बैठ जाते हैं, जो चाहे वो पूछो, यहाँ हर मुराद पूरी होगी। आजकल तो इंटरनेट पर एड्स के जरिए भी अपनी मार्केटिंग कर रहे हैं। तो जो कोई परेशान हाल लोग होते हैं, मुसीबत में मुब्तला शख्स होते हैं, वो उनके पास चले जाते हैं, उनसे अपनी गुमशुदा चीज़ के बारे में सवाल करते हैं, उनसे अपनी बीमारियों का इलाज करवाते हैं, उनसे अपने तकदीर के फैसले के बारे में पूछते हैं। याद रखिए, जो कोई भी उनके पास जाता है, उनसे किसी बारे में पूछता है, अपने तकदीर के फैसले के बारे में पूछता है, अपनी गुमशुदा चीज़ के बारे में पूछता है, अपनी बीमारियों का इलाज करवाता है, याद रखिए ये सारी चीज़ें इंसान के आमाल को ज़ाय कर देने वाली हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आता अर्राफन फसअलहु अन शैइन फसद्दकहु बिमा यकूल लम तुक्बल लहु सलातुन अरबईन यौमन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई भी किसी काहिन या जुमी के पास जाए, उससे किसी के बारे में, किसी चीज़ के बारे में सवाल करे और उसकी बताई हुई बात की तस्दीक करे, मान ले, उसकी 40 दिन तक की नमाज कबूल नहीं होती। और एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता काहिनन फसद्दकहु बिमा यकूल फकद कफर बिमा उन्ज़िल अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई किसी काहिन किसी नजूमी के पास जाता है, उसकी बताई हुई बात को सच मान लेता है तो तहकीक के उसने शरीयत इस्लामिया का इनकार कर दिया। जो कोई भी शरीयत इस्लामिया का इनकार करे वो कौन है?
शरीयत इस्लामिया का इनकार करने वाला शख्स काफिर हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को इस तरह के शिकंजे से महफूज रखे, शैतान की इन सब चालों से अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको महफूज रखे। हज़रत हाज़रीन, एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद हो जाते हैं वो बिदात है। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, इसमें किसी किस्म की इजाफे कमी या पेशी की, कुछ कम करने की या कुछ बढ़ाने की कोई गुंजाइश नहीं। इसमें लोग हुसूल सवाब के लिए नए नए तरीके जो ऐजाद कर लेते हैं तो इसी को बिदात कहा जाता है। एक मशहूर हदीस कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास तीन सहाबी इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाईन आए, उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इबादतों का हाल पूछा, इबादतों का हाल दरियाफ़ किया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने मुख्तसर अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल उनको बतला दिया। जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इबादत का हाल सुना तो उन्हें ये इबादतें बहुत कम मालूम हुई। वो कहने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके तो अगले पिछले गुनाह सारे माफ़ कर दिए जा चुके हैं, हम तो गुनहगार हैं, हमें और ज़्यादा इबादतें करनी चाहिए और ज़्यादा नेकियों में आगे बढ़ना चाहिए। उसमें से एक शख्स ने कहा कि मैं रात भर नमाजें पढ़ूंगा, कभी भी सोऊंगा नहीं, पूरी रात क़ियामुल लैल का तहज्जुद का अहतमाम करूंगा। दूसरे शख्स ने कहा मैं हमेशा रोज़ा रखूंगा, कभी भी मेरा दिन बगैर रोज़े के नहीं गुजरेगा, दिन गुजरेगा तो रोज़े के साथ गुजरेगा। तीसरे शख्स ने कहा कि मैं कभी भी शादी नहीं करूंगा, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल आलमीन के इबादत के लिए सर्फ कर दूंगा। ज़रा आप सोचिए, क्या रात में नमाजें पढ़ना कोई गुनाह का काम है? क्या रोज़ा रखना कोई गुनाह का काम है? अपनी ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की दीन की खातिर वक्फ कर देना कोई गुनाह का काम है? नहीं ना। लेकिन इसके बावजूद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस को इनकी इस गुफ्तगू का इल्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों से कहा वल्लाह इन्नी लअख्शाकुम लिल्लाह व अत्काकुम लह वलकिन्नी असूमु व अफ्तिरु व उसल्ली व अरकुद व अतज़व्वजु निसा फमन रग़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन की कसम, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाला हूँ, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन का तक़वा इख्तियार करने वाला हूँ, मगर मुझे देखो, मैं रोज़े से भी रहता हूँ और मेरा दिन बगैर रोज़े के भी कभी कदर गुजरता है, मैं रात का कुछ हिस्सा नमाजें पढ़ता भी हूँ और मैं रात का कुछ हिस्सा ऐसा भी है जिसमें मैं आराम करता हूँ, और मैंने शादियां भी की हैं और ये मेरा तरीका है। फमन रगिबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो कोई भी मेरे तरीके से एराज करे फलैसा मिन्नी, वरी उम्मती में से नहीं है। ज़रा गौर करिए, आज मुस्लिम मुआशरे में नए नए तरीके ईजाद कर लिए गए हैं, इंसान के पैदाइश से लेकर उसके मरने तक और उसके मरने के बाद भी बिदातों का एक लामुतनाही सिलसिला, एक ख़त्म ना होने वाला सिलसिला चल रहा है। फातिया, चालीसवां चिल्ला, छठी, दसवां, न जाने क्या क्या चीज़ें इंसान ने बना ली हैं। हिंदुओं के अंदर जितने रस्में पाई जाती हैं तकरीबन मुसलमानों के अंदर भी वो सब सारी रस्में पाई जाती हैं। याद रखिए, कल क़यामत के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर के पास अपने उम्मतियों को पानी पिला रहे होंगे कि चंद लोग आएंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको भी हौज़े कौसर का पानी पिलाना चाहेंगे, मगर फरिश्ते उनको घसीटते हुए ले जा रहे होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्तों से कहेंगे कहाँ ले जा रहे हो, उन्हें छोड़ दो, तो फरिश्ते कहेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नका ला तदरी मा अहदथु बादक, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नहीं जानते इन लोगों के बारे में, इन्होंने आपके बाद दीन में ना जाने कई नई नई चीज़ें ईजाद कर ली थी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे सुहकन सुहकन लिमन गय्यरत बादी, दूरी हो उन लोगों के लिए जो मेरे बाद बदल गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को बिदात व खुराफात से महफूज रखे। एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं वो ये कि इस्लाम के मुकाबले में किसी दूसरे दीन या तहजीब, किसी दूसरे दीन और तहजीब को पसंद करना या इस्लाम की किसी तालीम को नापसंद करना, उसका मजाक उड़ाना, इस्लाम के मुकाबले में किसी दूसरे रिलीजन और कल्चर को पसंद करना और इस्लाम की किसी तालीम को नापसंद करना और उसका मजाक उड़ाना, इसके वजह से भी इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं। क्योंकि इस्लाम अल्लाह रब्बुल आलमीन का पसंदीदा दीन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, इस्लाम के दीन होने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो गया है।
जो कोई भी दुनिया में कामयाब होना चाहता है, आखिरत में कामयाब होना चाहता है, दोनों जहानों की अगर उसे कामयाबी चाहिए, उसे चाहिए कि इस्लाम को लाजिम पकड़े। इस्लाम को छोड़कर अगर कोई दूसरा मजहब इख्तियार करता है, वमन यबतग गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन, अगर कोई इस्लाम को छोड़कर दूसरी राह इख्तियार करे, दूसरा दीन इख्तियार करे, तो इससे कबूल ना किया जाएगा। एक मरतबा का वाकया है, हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तौरात का कुछ नुस्खा लेकर आए। कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कुछ अच्छी अच्छी तालीमात लिखी हुई हैं। फिर उसको पढ़ने लगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा गुस्से से लाल हो गया, गुस्से से सुर्ख हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ खत्ताब के बेटे, क्या मेरी लाई हुई शरीयत वाज़े नहीं है? क्या मेरी लाई हुई शरीयत में तुम्हें शक है? अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते, अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी बकायदे हयात होते, तो उन पर भी लाजिम होता कि वो मेरी इत्तिबा करें, मेरी लाई हुई शरीयत की पैरवी करें। और एक हदीस में आता है कि हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उनसे कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहूद व नसारा की कुछ तालीमात हमें अच्छी मालूम होती हैं, अगर आप इजाज़त दें तो हम उसे लिख लें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, क्या तुम भी बेराहरवी का शिकार होना चाहते हो जिस तरह के यहूद व नसारा बेराहरवी का शिकार हो गए? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते तो उन पर लाजिम होता, उन पर ज़रूरी होता कि मेरी लाई हुई शरीयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें। तो आज मुस्लिम मुआशरे का हाल देखिए कि आज मुस्लिम मुआशरे को इस्लामी तहजीब के अलावा इस्लामी कल्चर के अलावा दूसरे कल्चर पसंद आने लगे। आज मुसलमान लोग बर्थडे मनाते हैं, एनिवर्सरियाँ मनाते हैं, ये सब सारी चीज़ें इस्लामी कल्चर नहीं है, इस्लामी तहजीब नहीं है। इस्लाम के मुकाबले में आज मुसलमानों को ये सब सारी चीज़ें पसंद आने लगी। बर्थडे मनाएंगे, एनिवर्सरियाँ मनाएंगे, न जाने क्या क्या खुराफात करेंगे, और सूदी निज़ाम लोगों को पसंद आने लगा। इस्लामी कल्चर नहीं, इस्लामी तहजीब नहीं है, लेकिन लोगों को पसंद आने लगा है। आज लोग म्यूज़िक गाना बजाना, खासकर जब पिकनिक के लिए कहीं घूमने के लिए जाते हैं, गाड़ी में बैठने के बाद इस्लाम सिखाता है कि सवारी की दुआ पढ़ो, सफ़र की दुआ पढ़ो, मगर उसके बजाय आज मुस्लिम माशरे का अलमिया यह है, सबसे पहले वो गाना बजाना डालते हैं। अगर उसी हालत में एक्सीडेंट होकर मौत हो जाए तो उसकी मौत कौन सी मौत होगी? इस्लामी कल्चर के अलावा न जाने लोग क्या क्या चीज़ें पसंद कर रहे हैं जो इस्लामी तालीमात में नहीं है। इसकी वजह से इंसान के आमाल ज़ाया और बर्बाद हो जाते हैं। और इस्लाम में जो चीज़ है दाढ़ी रखना, इसको लोग नापसंद कर रहे हैं। अगर पसंद है तो रखेंगे, जब पसंद नहीं है तभी तो नहीं रख रहे हैं। पर्दा करना इस्लाम में ज़रूरी है, मतलब माशरे के कुछ लोग ऐसे हैं जो पर्दे को नापसंद कर रहे हैं। और इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस्लाम की हैं, जो इंसान मुसलमानों के पास मुसलमानों को पसंद नहीं आती, उनके आधे अक्ल में ये बात नहीं समा पाती कि ये सब सारी चीज़ें सही और दुरुस्त है। जो कोई भी इनको नापसंद करता है, इस्लामी तालीमात को पसंद नहीं करता, ऐसे लोगों के आमाल ज़ाय कर दिया, बर्बाद कर दिया थे। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ज़ालिका बिअन्नहुम करिहू मा अंज़लल्लाह फअहबता आमालहुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कुछ नाजिल किया है इस्लामी शरीयत की नज़र में, जो कुछ भी नाजिल किया उन्होंने उसको नापसंद किया, फअहबता आमालहुम, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके आमाल को ज़ाया कर दिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके आमाल को बर्बाद कर दिए। ये सब छोटी छोटी चीज़ें, इसके वजह से इंसान को एहसास तक नहीं होता, इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं। जो लोग इस्लामी तालीमात का मजाक उड़ाते हैं, उनके ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, कुल अबिल्लाहि व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन ला तअ'तज़िरू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम। क्या तुम्हें अल्लाह और उसकी आयतें और उसके रसूल ही मिले थे मजाक उड़ाने के लिए? ला तअ'तज़िरू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम, बहाने मत बनाओ, उज़ुर पेश मत करो, बल्कि तुम ईमान लाने के बाद बेईमान हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पर वाइस सुनाई। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं वो है रियाकारी। रियाकारी क्या है? कोई भी नेक काम अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनुदी हासिल करने के बजाय दुनियावी गर्ज से किया जाए, उसको रियाकारी कहते हैं। हदीस कुदसी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अना अग्ना अश-शुरका अनिश-शिर्क मन अमिला अमलन अशरक फीही मा यगैरी तरक्तुहु व शिर्का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि मैं शिर्क से बेजार हूँ,
कोई भी आदमी कोई ऐसा अमल करे जिसमें मेरे साथ किसी को शरीक करे, किसी को शरीक करे, तो मैं उसको और उसमें मेरे हिस्से को तर्क कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ। कल कयामत के दिन सबसे पहले जिन लोगों का फैसला किया जाएगा वो तीन लोग होंगे, उसमें एक आलिम होगा, एक मालदार होगा और एक बहादुर शख्स जिसने अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में अपने जान का नजराना पेश किया होगा। कल कयामत के दिन उनका सबसे पहले फैसला किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे पूछेगा, मैंने तुम्हें फला फला नियामतें दी थी, मैंने तुम्हें फला फला नियामतें दी थी, उन नियामतों का तुमने किस कदर इस्तेमाल किया, किस तरह इस्तेमाल किया। आलिम कहेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तूने मुझे इल्म की नेमत दी थी, मैंने इस इल्म के जरिए तेरी उम्मत के लोगों को राह हक तक बुलाया, लोगों में तेरे इल्म काम किया, लोगों को सही चीज की तालीम दी। तो उसके बाद ये मालदार शख्स कहेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो तूने माल की नियामत दी थी मुझे, इसके जरिए मैं तेरे दीन की खातिर हर खैर के काम में, हर भलाई के काम में मैं अपने माल के जरिए तेरे दीन की मदद की। फिर उसके बाद जो बहादुर शख्स रहेगा वो कहेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने तेरे दीन की राह में तेरे दीन की सरबुलंदी के लिए अपनी जान का नजराना तक पेश कर दिया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा, नहीं तुम झूठ कहते हो, तुमने इसलिए ये काम किए कि लोग तुम्हें आलिम हाफिज और कारी कहें, तुमने इसलिए ये काम किए ताकि लोग तुम्हें सखी कहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में देने वाला कहें, तुमने इसलिए ये काम किया ताकि लोग तुम्हें शहीद कहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की खातिर वो फला शख्स शहीद हो गया, लोग कहें इसलिए तुमने किया, जो चीज जो तुम चाहते थे वो दुनिया में तुम्हारी पूरी हो गई, जो चीज जो तुम चाहते थे कि लोग कहें ये चीज दुनिया में पूरी हो गई, आज यहाँ तुम्हारा कोई बदला नहीं, फरिश्तों को हुक्म होगा उठाकर उन्हें जहन्नम में फेंक दिया जाए। इस हदीस के रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, उनका ये आलम था, जब वो हदीस बयान करते तो हदीस बयान करते करते तीन से चार मरतबा के रियाकारों का इस कदर भयानक अंजाम होगा, तीन से चार मरतबा उन पर गशी तारी होते और बेहोश होकर गिर जाते, इस कदर भयानक अंजाम रियाकारों का होगा। हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के पास ये हदीस पढ़ी गई तो वो कहने लगे कि जब हिसाब फैसले की शुरुआत थी इस तरह होगी तो बाद में जो लोगों का फैसला होगा, जिन लोगों का हिसाब होगा उनका क्या आलम होगा। ये कहकर ज़ारो कतार रोने लगे, इस कदर रोने लगे कि रावी हदीस कहते हैं, अन्ना वनन्ना अन्नहु हालिक, हमें ये डर होने लगा, हमें ये खदशा होने लगा कहीं ये इस आलम में फौत ना हो जाए, इनका इंतकाल ना हो जाए, इस कदर रोने लगे। ये शिर्क असगर छोटा शिर्क है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाईन से कहा कि मैं तुम में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का डर रखता हूँ वह शिर्क असगर छोटा शिर्क है। चुनांचे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाईन ने कहा ये शिर्क असगर क्या है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शिर्क असगर रियाकारी है, और रियाकारों का कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें बहुत बुरी तरह रुसवा करेगा। अगर किसी भरे महफिल में किसी आदमी की गलती को उभार कर बोला जाए, तुमने फला फला गलती की है यहाँ से चले जाओ, भरे महफिल में कहा जाए, वो किस कदर रुसवा होगा, किस कदर शर्मिंदा होगा। कल कयामत के दिन आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक जितने लोग आएंगे तमाम लोगों के सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन रियाकारों से कहेगा, इذهبوا الى الذين كنتم ترون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे कहेगा, जाओ इधर से, चले जाओ उन लोगों के पास जिन्हें दिखाने के लिए तुम अमल किया करते थे, फंदुरु और देखो, हल तजिदून इंदहुम जज़ान, ये तुम जिसको दिखाने के लिए अमल कर रहे थे वो तुम्हें इसका क्या बदला देते हैं। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए किया होता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बदला देता, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए नहीं किया गया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे बदला देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको बड़ी महफिल में रुसवा कर भेज देगा, जाओ उन लोगों के पास जिनको दिखाने के लिए तुमने अमल किया करते थे, यहाँ तुम्हारा कोई बदला नहीं। और ये शिर्क असगर इंसान के अंदर चूटी की चाल से भी ज्यादा आहिस्तगी से इंसान के अंदर चला जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अश्शिर्कु फीकुम अख्फा मिन दबीब नमल, कि शिर्क असगर रियाकारी चूटी की चाल से भी ज्यादा आहिस्तगी से इंसान के अंदर सरायत कर जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे बचने के लिए दुआ भी सिखलाई,
कि ये दुआ पढ़ो तो तुम शिर्क अकबर बड़े शिर्क से और शिर्क अकबर रियाकारी से दोनों से महफूज रहोगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका अन उशरिका बिका व अना आलमु वस्तगफिरुका लिमा ला आलम। अल्लाह रब्बुल आलमीन, तू शिर्क से मेरी हिफाजत फरमा, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ जिसे मैं जानते बूझते हुए करता हूँ। वस्तगफिरुका लिमा ला आलम, और उन गुनाहों को भी माफ कर दे जो अनजाने में मुझसे सरजद हो जाए, उसका मुझको उसका इल्म ही नहीं, जो अनजाने में सरजद हो गए अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे भी तू माफ़ कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को रियाकारी से महफूज रखे और रियाकारी के अंजाम से भी महफूज रखे। एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के सारे आमाल बर्बाद हो जाते हैं वो ये कि सदक़ात व खैरात करने के बाद एहसान जतलाना। सदक़ात व खैरात करना, मुसीबत में मुब्तला शख्स की मदद करना, ये बहुत अच्छा काम है, मगर यही काम करने के बाद अगर कोई एहसान जतला देता है तो उसके आमाल बर्बाद हो जाते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुबतिलु सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अदा। ऐ ईमान वालों, ला तुबतिलु सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अदा, अपने सदक़ात को बर्बाद मत करो, अकारत मत करो, एहसान जतला कर और तकलीफ पहुँचा कर। इससे पहले की आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, क़ौलुम मारूफुन व मग़फ़िरतुन खैरुन मिन सदक़तिन यतबऊहा अदा। अगर किसी पर आदमी एहसान जतलाता है फिर उसके बाद वो अपनी अच्छी पोजीशन पर आ जाता है तो उसके बाद करने का रवैया बदल जाता है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले ही बतला दिया, अगर ऐसा कुछ हो तो तुम इस बात को पहले याद रखो, क़ौलुम मारूफ कि नर्म गुफ्तगू करो, व मग़फ़िरा अगर वो ज़्यादा बोलता है बोलने दो, तुम उसे माफ़ कर दो, ये बेहतर है उस चीज़ से कि तुम सदका कहकर कर कर फिर बाद में उसको तकलीफ पहुँचाओ, इस चीज़ से बेहतर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को इससे महफूज रखे। और एक और गुनाह इसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद हो जाते हैं वो ये कि तन्हाई में गुनाह करना, अकेले में अल्लाह रब्बुल आलमीन की हुरमतों को पामाल करना, इसके वजह से इंसान के गुनाह इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं। तन्हाई में अच्छा अमल करना, हुस्ने अमल करना बहुत बड़ा फजीलत वाला अमल है, इसके वजह से क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श का साया नसीब होगा। सबातुन युदिल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लि यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु, कि सात किस्म के लोग ऐसे होंगे कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अपने अर्श के साये में जगह अता करेगा। उसमें एक शख्स कौन होगा, रजुलुन ज़िकरल्लाहु खालियन फ़फ़ाज़त ऐना, एक शख्स वो होगा जो अकेले में तन्हाई में जिसको उसको कोई देखने वाला ना हो वहाँ पर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करे, फफादत ऐना और उसके आँखों से आंसू जारी हो जाए, ऐसा शख्स क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श के साए में होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को क़यामत के दिन अपने अर्श के साए में जगह अता फरमाए। इसके बरखिलाफ इसके मद्दे मुकाबिल वो शख्स जो तन्हाई में गुनाह करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे आदमी के आमाल को बाय बर्बाद कर देगा, ज़ाय कर देगा। हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कल क़यामत के दिन मेरी उम्मत के कुछ लोग आएंगे, वो ऐसे होंगे कि उनके पास तिहामा के पहाड़ों के बराबर नेकियाँ होंगी। तिहामा पहाड़ी पहाड़ का नाम है, उसके बराबर नेकियाँ होंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी नेकियों को ज़र्रों में बिखेर देगा, उनकी नेकियां उनके कुछ काम नहीं आएंगी। हज़रत तौबान रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन लोग होंगे आप बता दीजिए ताकि गैर शोरी तौर पर भी हम उसमें शामिल ना हो जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहेंगे, वो तुम में से ही होंगे, तुम्हारे भाई होंगे, तुम्हारे साथ नमाजें पढ़ते होंगे, तुम्हारे साथ रोज़ा रखते होंगे, तुम्हारे साथ क़ियामुल लैल का तहज्जुद का भी इहतमाम करते होंगे, मगर जब वो तन्हाई में होते हैं, अकेले में होते हैं, जहाँ उन्हें कोई देखने वाला नहीं होता, वहाँ पर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हुरमतों को पामाल करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मासियत करेंगे, गुनाह कर बैठेंगे, इसकी वजह से इंसान के आमाल बर्बाद हो जाएंगे। आज बुराइयां करने के बहुत सारे ज़राए हैं, मोबाइल है, टीवी है, इंटरनेट है। इंटरनेट तो फहाशी का एक जरिया ही बन चुका है, इस पर अच्छे काम से ज़्यादा बहुत ज़्यादा बुरे काम किए जा रहे हैं, खुसूसन नौजवान इसमें सबसे ज़्यादा मुलव्विस हैं। याद रखें कहीं ऐसा ना हो हम अपने पहाड़ के बराबर नेकियां लेकर जाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें ज़र्रों में बिखेर दे और हमारे कुछ भी काम ना आए। एक और गुनाह जिसके वजह से इंसान के आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं वो ये कि शराब पीना। शराब
برائیوں کی جڑ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخمر ام الخبائث فمن شربها لم يقبل له صلاة 40 يوما فإن مات مات ميتة جاهلية. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شراب برائی کی جڑ ہے, اگر کوئی شخص شراب پیتا ہے تو اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی. اگر وہ مر گیا اسی حالت میں کہ شراب اس کے پیٹ میں ہے, مات میتۃ جاہلیہ, تو جاہلیت کی موت مرا, اسلام کی موت نہیں مرا. اتنی بڑی وعید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے. تو یہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس چیز سے محفوظ رکھے. ایک اور گناہ جس کی وجہ سے انسان کے اعمال برباد کر دیا ہے وہ ہے حقوق العباد کی پامالی. ایک حقوق اللہ ہے, اللہ رب العالمین کے حقوق, ایک حقوق العباد ہے بندوں کے حقوق. بندوں کی حقوق کی پامالی کی وجہ سے, ان کے حقوق ادا نہ کرنے کی وجہ سے بھی انسان کے اعمال برباد کر دیے جاتے ہیں. وہ مشہور حدیث, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین سے پوچھا اتدرون ما المفلس, کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین نے کہا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع, ہم میں مفلس وہ ہے جس کے پاس نہ درہم ہے نہ دینار ہو, نہ کوئی چیز ہو, نہ روپیہ پیسہ مال و متاع کچھ بھی نہ ہو, ایسا شخص مفلس ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے میرے امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن آئے گا, نماز لے کر آئے گا, روزہ لے کر آئے گا, زکوٰۃ لے کر آئے گا, بہت ساری نیکیاں لے کر آئے گا, مگر اس کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کی پامالی کی ہوگی. کسی کو مارا ہوگا, کسی کا مال ہڑپا ہوگا, کسی پر بہتان لگائی ہوگی, کسی کا خون بہایا ہوگا, بہت سارے بندوں پر ظلم کیا ہوگا. اس کے وجہ سے کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں انصاف ہوگا. اللہ رب العالمین اس شخص کی نیکیوں کو اٹھا کر ان مظلوموں کو دے دے گا, ابھی ان مظلوموں کے حقوق باقی رہیں گے اور اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی, ان کے حقوق باقی ہیں, تو اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو اٹھا کر اس کے سر پر ڈال دے گا اور اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا. انسان سارے اعمال کرنے کے باوجود بھی اس کے اعمال دوسروں میں بانٹ دیے گئے کیونکہ وہ حقوق العباد کی پامالی حقوق العباد میں کچا تھا. اللہ چاہے تو شرک کے علاوہ اپنے اوپر کے تمام گناہ معاف کر سکتا ہے, مگر حقوق العباد کے تعلق سے آدمی کو حساس رہنا چاہیے کہ جب تک بندہ معاف نہیں کرتا اللہ رب العالمین بھی اس کو معاف کرنے والا نہیں ہے. یہ چند گناہ تھے جن کا میں نے آج ذکر کیا ہے. ایک ایک گناہ پر مستقل ایک ایک خطبہ ہو سکتا ہے, میں نے صرف اشارتاً چند گناہوں کی طرف اشارہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. دیکھیے ایک آدمی, کم عقل آدمی بھی اگر کوئی قیمتی چیز خریدتا ہے تو اس کی حفاظت کی کوشش کرتا ہے. انسان کے پاس اگر کوئی قیمتی چیز ہو, ہیرے ہوں, جواہرات ہوں, سونا ہو, چاندی ہو, اپنے گھر کے اندر اس کو لاکر میں رکھتا ہے تاکہ چور اچکے اسے لے کر نہ جائیں. ہم دنیا کے تعلق سے اس قدر چالاک, اس قدر ہوشیار ہیں, مگر جو ہماری نیکیاں ہیں کل قیامت کے دن ہمیں کام آنے والی ہیں. جس دن روپیہ پیسہ کام آنے والا نہیں ہوگا, ہماری نیکیاں اگر وہ دوسروں میں بانٹ دی جائیں اس کے تعلق سے ہم کہیں کا احساس نہیں ہے. اگر وہ ہماری نیکیاں ذروں میں بکھیر دی جائیں, ہمارے کچھ کام نہ آئیں, سارے زندگی بھر کے اعمال بیکار ہو جائیں تو ہمارے کچھ کام نہیں آئیں گے, تو کل قیامت کے دن ہم کیا کریں گے؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان گناہوں سے بچیں. یہ گناہ چور ہیں, ڈاکو ہیں جو ہماری نیکیوں کو لوٹنے کا کام کر رہے ہیں, تو لہٰذا ہمیں اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. آخر میں دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کا والا بنائے. اللہ رب العالمین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ رب العالمین فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ رب العالمین ان کے پریشانیوں کو دور فرما. اللہ رب العالمین انہیں صبر عطا فرما. اللہ رب العالمین دشمن اور ظالم جو ہیں ان کو ہلاک کر دے, نشت و نابود کر دے. اللہ رب العالمین جو کوئی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. عالم اسلام کی مدد فرما, ہمارے مساجد کی مدد فرما, ہمارے مدارس کی حفاظت فرما. اللہ رب العالمین جو کوئی بھی قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کے لیے قرض سے نکلنے کی سبیل نکال. اللہ رب العالمین جو کوئی بھی روزے کے لیے پریشان ہیں ان کے رزق کے دروازے کھول دے. اللہ رب العالمین جو کوئی بھی اس دار فانی سے کوچ کر چکے ہیں ان کی مغفرت فرما, انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. اللہ رب العالمین
जब तक इस दुनिया में जिंदा रख, दीन इस्लाम पर ईमान पर जिंदा रख। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई बीमार है उनको शिफाए कामिला और आजिला अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक इस दुनिया में जिंदा रख, दीन इस्लाम पर ईमान पर जिंदा रख। जब मौत आए तो कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पर आए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफअनी व इय्याकुम बिल आयात व जिक्र अल हकीम। इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रुन रहीमुन रब्बुन हलीम।